स्वागत है दोस्तों। आज हम टाटा स्मार्ट वीवो 6 स्टेज इसकी सेटिंग करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, ये एंटर बटन है, ये बैक है, ये अप ये डाउन। इसमें एंटर बटन सेटिंग में एंटर करेंगे। टारगेट पावर फैक्टर 1 है, पासवर्ड, और अगर हमें कम ज़्यादा करना है तो 0.99 होगा, 0.99 एंटर करेंगे। अगला स्टेप सिटी एंटर करेंगे, चेंज करना है तो हम कुछ चेंज कर सकते हैं। अप डाउन एंटर करें, सेव। नेक्स्ट इसका रेशो बटे 5 है या बटे 2 है, तो यहाँ से एडिट कर सकते हैं। नेक्स्ट कैपेसिटर रेटेड वोल्टेज कितनी, 440। सेंसिटिविटी 67 से कर देंगे हम 20 सेकेंड। सेव करने के लिए एंटर यूज करें। नेक्स्ट इसके 20। दूसरा है इसमें स्विचिंग डिले, स्टेप हमारा पहला के लिए पहला का अंतर करेंगे। हमारा 3 के लिए सेव करने के बाद यहाँ से बैक आ जाएगा। बैक आने के बाद एक बार सप्लाई बंद, सप्लाई ऑन रखिए। अब यहाँ पे हमारा सेव होगा। अगर हमने 2 ही यूज़ किए हैं, 2 कैपेसिटर, और बाकी सारे हमारे खाली हैं। जितने भी इसमें हमें सेटिंग करनी है, एंटर सेटिंग में भी एक बार हमारा पासवर्ड मांगना, और टारगेट पावर फैक्टर हमें चेंज करना है, एंटर करेंगे। अप डाउन से चेंज करेंगे। दूसरा सिटी प्राइमरी एंटर करेंगे, अप डाउन से हम इसका चेंज करना है। तीसरा ऐसे ही ये भी चेंज कर सकते हैं। और ये कैपेसिटर जो वोल्टेज 440 के है, 420 के है, 220 के है, इस तरह को यहाँ से चेंज कर देंगे। दूसरा सेंसिटिविटी के हमारा कितनी देर में सेंस करेगा, कैपेसिटर हमारा पावर फैक्टर कितना कम हो, कितनी देर में सेंस करेगा, वो ये है। दूसरा सेंसिटिविटी, तीसरा स्विचिंग डिले, स्टेप वैल्यू, यहाँ पर कैपेसिटर की वैल्यू डालते हैं कि कितने हमारे KVR में कितने, 2 ही है इसमें, 2 ही डालना है। तो ये बैग आए। दूसरा है इसमें यहाँ पे ऑटोमेटिक, अभी ऑटो सिलेक्टर सोचे ऑटो पे करेंगे, ऑटो चलेगा। और यहाँ से अगर चेंज करना है मैनुअल के लिए,
तो मैनुअल में हम एंटर करेंगे डाउन की और मैनुअल पे एंटर करेंगे। अब ये मैनुअल लेके मैनुअल में क्या होगा कि हम यहाँ से जिसमें कैपेसिटर को ऑन करना चाहते हैं, सपोज ये 1 है, ऑफ है, यहाँ से एंटर करेंगे और इसे हम ऑन कर देंगे। हमारा ये वाला कैपेसिटर 1 नंबर ऑन हो गया। नेक्स्ट पे जाएंगे तो यहाँ पर स्टेप 2 इसको एंटर करेंगे, यहाँ से ऑन आ गया, इसको एंटर करेंगे तो ये हमारा दूसरा कैपेसिटर ऑन हो गया। अभी हमने 2 की ही सेटिंग किया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। ये इस तरह से आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं। ठीक है, ऑटो मैनुअल स्टेटस सेटिंग बस ये है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है।